इस क्वेश्चन में हमें एक इंजन दिया गया है जिसके होस्ट के थ्रू वाटर 20 मीटर पर सेकंड से लीव कर रहा है, और हमें ये भी दिया गया है कि इस होस्ट में जो मास कंटेंट है वो है मास पर यूनिट लेंथ दैट इज इक्वल टू m। हमसे पूछा गया इस इंजन के द्वारा वाटर को कितनी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी सप्लाई की जा रही है, किस रेट से काइनेटिक एनर्जी सप्लाई की जा रही है। तो बेसिकली हमसे डेल्टा के ई बाई टी पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले मास फ्लो पर यूनिट सेकंड चाहिए होगा। इसके लिए हम इस होस्ट का एक क्रॉस सेक्शन एरिया कंसिडर कर लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें ये बोला गया कि मास पर यूनिट लेंथ m है। तो अगर हम मान लें एक यूनिट लेंथ पे मास m है और हम ये भी जानते हैं कि v मीटर पर सेकेंड फ्लो हो रहा है, अगर ये यूनिट मास है, यूनिट लेंथ का मास m है, तो अगर हम बोले v मीटर का मास कितना होगा तो mv, ये हमारे पास आ जाएगा। ये mv v मीटर का मास हो जाएगा mv, और क्योंकि ये फ्लो हो रहा है पर सेकेंड तो हम ये बोल सकते हैं जो पर सेकेंड फ्लो ऑफ मास फ्लो रेट होगा वो होगा m इंटू बी। हमारे पास मास फ्लोन पर यूनिट सेकेंड आ जाएगा m इंटू बी। तो बस अब हम डायरेक्टली यहाँ पे इससे वैल्यू पुट कर सकते हैं, क्योंकि जैसा हम जानते हैं डेल्टा टी बाई टी हो जाएगा मास डी एम बाई डी टी इंटू वी स्क्वायर। तो जैसा हमने मास फ्लो रेट निकाला m इंटू वी, तो यहाँ पे m इंटू वैल्यू पुट करते हैं और v जिस वेलोसिटी से ये जो मास फ्लो कर रहा है। तो अगर हम सॉल्व करें तो ये हमारे पास आएगा हाफ इंटू m इंटू वी थ्री। तो ये हमारा डायरेक्टली आंसर हो जाएगा। थैंक यू।